क्या कभी आपने 32 दिमाग, 300 दांत और 10 आंखों वाला जानवर देखा है? और इसको आप बड़े अच्छे से जानते हो। दरअसल इसे ज्यादातर जोक नाम से जाना जाता है, जिसे इंग्लिश में लीच कहते हैं। इसकी बॉडी 32 पार्ट्स में डिवाइडेड होती है और सारे पार्ट्स में एक एक दिमाग होता है, इसलिए इसके पास 32 दिमाग होते हैं। और बात की जाए 300 दांतों की, तो इसके 3 जबड़े होते हैं जिनमें 100 दांत लगे हुए होते हैं और इन्हीं का फायदा उठाते हुए इंसान के शरीर में से खून चूस लेता है और आपको भनक भी नहीं लगने देता। जोक की 10 आंखें होती है, फिर भी इसे साफ नहीं दिखता। लेकिन अगर आप इस मासूम कीड़े को मारना चाहते हो तो इसके ऊपर नमक डाल दो। आपको पता ही होगा कि नमक वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है, तो ये जोक के सारे लिक्विड को एब्जॉर्ब करके उसे मार देता है।